જોઈ રહ્યા છો ન્યૂઝ ગુજરાતી લોકસભાની ચૂંટણીમાં પત્રકારો સાથે થયેલા અન્યાયને લઈને ગુજરાત રાજ્ય પત્રકાર એકતા પરિષદના માર્ગદર્શન હેઠળ દાહોદ જિલ્લાના પત્રકાર એકતા પરિષદ દ્વારા દાહોદ જિલ્લા કલેક્ટર શ્રીને આવેદનપત્ર આપવામાં આવ્યું ગુજરાત રાજ્ય પત્રકાર એકતા પરિષદ દ્વારા આગામી લોકસભા ચૂંટણીમાં મતદાનના દિવસે તેમજ મત ગણતરીના દિવસે એન્ટ્રી પાસ માટે થયેલા અન્યાય માટે કલેક્ટર શ્રીને રજૂઆત કરવામાં આવી હતી. દાહોદ જિલ્લાની માહિતી ખાતા દ્વારા સૂચના આપ્યા અનુસાર દાહોદના પત્રકારશ્રીએ શ્રીએ ઓફલાઈન અને ઓનલાઈન પોતાના ડોક્યુમેન્ટ માહિતી ખાતામાં આપ્યા હતા. તેમ છતાં પણ લોકસભાની ચૂંટણીમાં મતદાનના દિવસે તેમજ મત ગણતરીના દિવસે ના એન્ટ્રી પાસ નહીં આપવામાં આવતા આ અયોગ્ય વર્તનથી નિરાકરણ માટે દાહોદ એકતા પરિષદ દ્વારા દાહોદ જિલ્લાના કલેક્ટરશ્રીને આવેદનપર પત્ર આપવામાં આવ્યું હતું જે રાજેશભાઈ સિશોદિયા પત્રકાર એકતા પરિષદ સભ્ય અને યોગેશભાઈ ચૌહાણ પત્રકાર એકતા પરિષદ પ્રમુખ દાહોદ દ્વારા આપવામાં આવ્યું હતું રિપોર્ટર શૈલેષ કુમાર રાઠોડ દાહોદ સ્ટાનિવ ગુજરાતી લાઇવ साथियों नमस्कार जैसा कि हम सब जानते हैं कि कल सात तारीख के रोज़ चुनाव है और चुनावी माहौल हमारे दाहोद के अंदर है पूरे देश भर में चल रहा है तो सभी पत्रकार बंधु जो हमारे साथ खड़े हुए हैं हम इसलिए खड़े हैं कि हमको यहाँ से कार्ड बनकर नहीं दिया गया है ताकि उस कार्ड के माध्यम से हमारी भी इच्छा थी हम भी चाहते थे कि हम भी गाँव गाँव जाएँ कवरेज करें हालाँकि हम कवरेज करने के लिए तो जा सकते हैं परंतु जो चीज़ हमें और भी कवरेज करना था वो हक और अधिकार हम हमारे पास अभी नहीं है इसके विषय में हमारे जो कि गुजरात पत्रकार एकता परिषद के दाहोद जिला के अध्यक्ष हमारे बीच में मौजूद है वही आपको सारी जानकारी दे देंगे कि क्यों हमारा कार्ड नहीं बने हालांकि जो पहले ऑफलाइन जो भी डॉक्यूमेंट मांगे गए थे चार चार फोटो वो भी हमने दिए इसके बाद जो हमारे कि भाई जो भी तुम्हारे तंत्री हो जो एडिटर है जो इंचार्ज है जो भी आपके चैनल के उनके दिए मैं खुद आरजे भारत न्यूज़ सेवन का ओनर हूँ मैंने भी अपने पत्रकारों के यहाँ जमा किया है और लीड इंडिया एसोसिएशन के साथ हमारी फ्रेंचाइजी है सब आप अलग अलग चैनल के भाई यहाँ मौजूद है तो उसके बाद हमें जानकारी दी गई एक लिंक आई कि भाई लिंक के अंदर आप क्लिक करें और ख़ुद यहाँ पर अपनी डिटेल्स भरे वो भी हमने भर दी डिटेल्स भरी हमारे द्वारा उसके बावजूद भी हमारे कार्ड नहीं आए तो हमारे मन में बहुत बड़ा सवाल है कि हमारे कार्ड क्यों नहीं आए हालांकि हम कह नहीं सकते कि क्यों नहीं आए पर हम इतना कहेंगे कि हमारे साथ कहीं ना कहीं भेदभाव हुआ है ये हम सबको लग रहा है भाई सही है ना हमको ऐसा लग रहा है हमारे सभी भाइयों को लग रहा है तो अब हमारे जो प्रमुख है वो बताएंगे कि क्या है हकीकत और क्या सच्चाई है क्योंकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि कौन सा कार्ड एक्रिडेशन जो कार्ड है जिन जिन के एक्डेशन कार्ड थे केवल उन्हीं के उन्हीं के कार्ड आए तो मेरा सवाल ये है कि दाहौद जिले में कितने ऐसे पत्रकार हैं जिनके एक्डेशन कार्ड है उनकी भी तपास होना चाहिए और जानकारी होना चाहिए यह सत्य और हकीकत बात में कहना चाहता हूँ क्योंकि आ, हम लोग कहते हैं आप यूट्यूबर हो भैया हम छोटे पत्रकार हैं लेकिन हमें लोग हैं जो गांव गांव हम जाते हैं और सत्य हकीकत दिखाने की कोशिश हम करते तो इस समय हमारे प्रमुख यहाँ खड़े हैं गुजरात एकता परिषद के आइए उनसे बताइए सर बताइए लाहौल जिला पत्रकार एकता परिषद जिला प्रमुख योगेश भाई चौहान जी માહિતી અધિકારી જે એમ કે છે કે દાહોદ જિલ્લાની અંદર એક ક્રેડિશન કાર્ડ છ થી સાત જણાના જ છે તો આ લોકોના ઇઠ્યોતેર જણાના કેવી રીતના જે ચૂંટણી ક્યાર કેવી રીતના નીકળે છે અને એમ છે કે બધા આગળથી આવેલા વ્યક્તિ છે એમના નીકળે લાગે આ શું ભેદભાવ નથી તો ત્યારે શું છે एक तरफ ही कहते हैं चूंटनी कार्ड निकली लिया थे चूंटनी पास निकली रिया थे हमें एत, हम इतना ही कहना चाहते हैं कि आज हमें बहुत दुख हो रहा है कहीं ना कहीं हमारे भी हक अधिकारों का खनन हो रहा ये हमें लग रहा है तो हम निवेदन करते हैं कि आने वाले समय में ऐसा किसी भी पत्रकार भाई बंधु के साथ नहीं होना चाहिए कोई किसी हम क्योंकि कोई जाति धर्म भेदभाव या भाषा का भेदभाव ना रखते हुए हमें पत्रकारिता की गरिमा रखते हुए हम पत्रकारिता हमें करना चाहिए यही मैं कहना चाहता हूँ और जो भी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट से इंफॉर्मेशन है वो सब के लिए होना चाहिए उसमें ये चाहे वो बोले सोशल मीडिया हो चाहे यूट्यूबर हो चाहे टीवी चैनल वाले तो मैं टीवी चैनल वाले भाइयों से भी मैं उनको कहता हूँ कि गांव-गांव तो ये हम छोटे पत्रकार जाते हैं तो हमारे ऊपर ध्यान दिया जाए सरकार सिर्फ से ये हम गुजारिश करते हैं धन्यवाद ध्यान है? मैं राजेश सिसोदिया आर्य भारत न्यूज़ सेवन का एडिटर इन चीफ धन्यवाद